Hi everyone, in this video I'm going to share a very fragrant recipe. I hope you guys will like it. सबसे पहले हम sausages को chop कर लेंगे. Add oil. जो sausages हमने chop किए थे उनको ऐड करेंगे. इन्हें हमने रोस्ट करना है. मीडियम फ्लेम रखना है आपने. यू कैन सी ये सब गोल्डन ब्राउन हो गए हैं. इनको हम निकाल लेंगे. एक बाउल में एग्स ब्रेक करेंगे. Add milk. Add salt. Add black pepper. Mix it well. पैन में हम एग मिक्सचर ऐड करेंगे. इसको थोड़ा सा कुक करके प्रॉपरली पैन में स्प्रेड कर देंगे. एक साइड से कुक हो गया है. अब हम इसकी साइड चेंज कर देंगे. अब हम इसमें रोस्टेड सॉसेजेस ऐड करेंगे. Add some mint leaves. Add some cheese. अब हम इसको एक साइड से फोल्ड कर देंगे. ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं है. जस्ट 1 और 2 मिनट्स के लिए हम इसको कुक करेंगे. It's done. अब हम इसको सर्व कर देंगे. I hope you guys will like it. Give me your feedback in comment box. For more videos, please subscribe my channel. Thanks for watching the video. Bye.